भाई क्यूट लव स्टोरी एंड तक देखो। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप। ब्रो लाफ मत इसको। हैप्पी रिलेशनशिप। वाह। आफ्टर मैरिज। आफ्टर मैरिज प्रेग्नेंट हो गई। ओ बेबी भी हो गई। वाह उसका बाप शॉक हो गया। ये कौन है भाई? ये समझ में नहीं आया भाई। किसी को समझ में आया तो नीचे कमेंट करो।